Good morning, students. My name is Divya Shrivastava and I am here to teach you English. And today in English literature, we will start a new fresh chapter, Chapter 4. And your Chapter 4 name is The Fox and the Monkey. तो ये आपकी कहानी है एक लोमड़ी और बंदर की, और आज हम इसको पढ़ने वाले हैं. तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं आपकी इसकी समरी, ठीक है. तो एवरीवन नोज दैट फॉक्स एंड मंकीज आर ए बिग प्रॉब्लम. व्हाई दे आर ए बिग प्रॉब्लम? बिकॉज जैसे हम सभी जानते हैं कि मंकी यानी कि बंदर और लोमड़ी बहुत सी प्रॉब्लम करते हैं, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है लोगों के लिए. क्यों है? बिकॉज दे स्नीक अराउंड एट नाइट एंड दे रॉब फूड एंड दे किल द फार्म एनिमल्स एंड दे स्टील द फूड फ्रॉम द पीपल. जब लोग सो जाते हैं तो ये जाके लोगों का खाना चुराते हैं. दे स्नीक अराउंड एट नाइट, ये रात में यहाँ वहां चोरी से छिपते हैं, भागते हैं और लोगों का खाना चुराते हैं. जो फार्म एनिमल्स होते हैं उनको मारते हैं, ठीक है. तो दे आर कॉजिंग अ मेनी प्रॉब्लम. देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है दे स्टील फूड, है ना. दे स्टील फूड एंड किल द फार्म एनिमल्स विच दे कैन कैरी ऑफ एंड ईट. जिनको ये मार के अपने साथ ले जाते हैं, कैरी ऑफ मतलब ले जाते हैं और उनको खाते हैं, राइट. तो मंकीज एंड फॉक्स ये जो आपके जंगल में रहते हैं ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स करते हैं. जैसे जब भी लोग सो जाते हैं तो ये यहाँ वहां भटकते हैं इन सर्च ऑफ फूड, है ना. दे किल द फार्म एनिमल्स विच दे कैन कैरी ऑफ एंड ईट, ठीक है. उनको अपने साथ ले जाते हैं और उनको फिर डिनर या अपने लंच में खाते हैं, ठीक है. तो दिस स्टोरी इज ऑल अबाउट अ मंकी एंड फॉरेस्ट. ये कहानी जो है हमारी फॉक्स एंड मंकी की, इज ऑल अबाउट मंकी और फॉक्स की कहानी है. हु ऑलवेज प्ले ट्रिक्स ऑन वन अदर, जो एक दूसरे पे हमेशा चाल चलते हैं, एक दूसरे को हमेशा ट्रिक खेलते हैं. जैसे हम जानते हैं ना कि जो लोग जंगल में फॉरेस्ट में रहते हैं, फॉरेस्ट एनिमल्स जो होते हैं वो एक दूसरे के साथ प्ले करते हैं, एक दूसरे के ऊपर ट्रिक खेलते हैं. तो ये हमेशा से बहुत सी फेमस कहानी रही है मंकी और फॉक्स की, कि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर हमेशा से ट्रिक खेलते हैं. तो दिस स्टोरी इज ऑल अबाउट अ ट्रिक, राइट. तो स्टार्ट करते हैं. फर्स्ट पॉइंट इज अ फार्मर कॉट अ मंकी एंड लॉक्ड हिम इन अ वुडन केज, ठीक है. एक बार की बात है, वन नाइट अ फार्मर कॉट अ मंकी रॉबिंग समथिंग टू ईट. एक बार क्या हुआ कि एक किसान था जिसने एक बंदर को कुछ चुराते हुए खाने के लिए उसको पकड़ लिया. एंड वो उसको वहां कहाँ ले गया? मंकी को एक फार्म हाउस में ले गया, अपने फार्म हाउस में ले गया और वहां ले जाकर उसने उसको क्या किया? लॉक्ड हिम इन अ वुडन केज, और एक छोटे से उसने पिंजरे में, उसको लकड़ी के पिंजरे में उसको बंद कर दिया. एंड ही सेड टू हिमसेल्फ, और उसने खुद से क्या बोला कि टुमारो एट सनराइज, मैं सुबह क्या करूंगा? आई विल गेट अ कुक टू बॉयल वाटर फॉर अ मंकी स्ट्यू. मंकी स्ट्यू मतलब होता है बंदर की सब्जी, है ना. वाटरी जो फूड होता है थोड़ा सा, उसको हम स्ट्यू बोलते हैं. तो उसने बोला कि कल मैं एक कुक बुलाऊंगा जो पानी गर्म करेगा और इस बंदर की सब्जी बनेगी, है ना. इस बंदर को मैं खाऊंगा. तो उसने बंदर ने उससे बहुत बेग्ड फॉर हिज लाइफ, उसने उससे बहुत सारी भीख मांगी, निवेदन किया कि मुझे छोड़ दो, है ना. मंकी बेग्ड हिम फॉर हिज लाइफ, बट उसने उसकी एक भी बात नहीं सुनी, ठीक है. उसने उसकी एक बात नहीं सुनी. ही वेंट इनटू हिज रूम एंड वो चला गया, अपने रूम पे चला गया और जाके वो वहां पे सो गया. फिर मंकी जो था वो काफी सैड था, बहुत ज्यादा वो परेशान था, ठीक है. नेक्स्ट पॉइंट क्या है? अ मंकी प्ले ट्रिक टू अ फॉक्स विथ अ फॉल्स स्टोरी. अब यहाँ पे फॉक्स की एंट्री होती है. फॉक्स की एंट्री कैसे होती है कि इन द मिडिल ऑफ अ नाइट, रात के बीच में क्या होता है कि जो मंकी जो कि वुडन केज में बंद था, वो क्या सुनता है कि ही हर्ड द फॉक्स एंटरिंग द फार्म हाउस इन द सर्च ऑफ अ फूड. उसने सुना कि जो मंकी है वो फार्म हाउस में एंटर कर रही है इन द सर्च ऑफ फूड, खाने की तलाश में. जो लोमड़ी है वो फार्म हाउस में आ रही है. तो उसको थोड़ा सा बेटर फील हुआ, राइट. ही फेल्ट लिटिल बेटर कि हाँ अब वो मेरी कोई साथी, मेरी फॉक्स आ गई है. तो तभी उसके दिमाग में आइडिया आ गया कि अब मैं इसके साथ ट्रिक खेलूंगा और फिर मैं यहाँ से बच निकलूंगा. तो उसने फिर क्या किया? उसने स्माइल करना भी शुरू किया, ठीक है, उसको देख के फॉक्स को. और उसने फॉक्स से क्या बोला कि हे डियर फॉक्स, आई एम इनसाइड दिस केज, मैं यहाँ पे, आई एम हियर इनसाइड दिस केज, मैं यहाँ पे इस पिंजरे के अंदर हूँ. फॉक्स ने उसको देखा और उसको बोला, ओ पुअर मंकी, तुम यहाँ हो? कोई बात नहीं, मैं तुमको यहाँ से निकाल लूंगी, बस मुझे जो पिंजरा है उसको मुझे चबाना है, इसको मैं खोल के तुमको यहाँ से बाहर निकाल लूंगी. मंकी सेव्ड हिज लाइफ बाय ट्रैपिंग द फॉक्स. उसने उसको फॉल्स स्टोरी सुनाई. अब फॉल्स स्टोरी क्या सुनाई कि उसने बोला कि तुम यहाँ पे कैसे आ गए हो और मैं तुमको यहाँ से निकाल लूंगी. तो मंकी ने बोला, ओ नो,
आई एम सपोज टू बी हियर मतलब अंटिल सनराइज, मैं कल सुबह तक यहाँ पे रहने के लिए मतलब वो हूँ, मुझे यहाँ सुबह रहना है। इट्स अ पार्ट ऑफ अ मैरिज सेरेमनी। ये एक विवाह, एक शादी के प्रोग्राम का एक हिस्सा है, एक पार्ट है। उसने उसको क्या बताना शुरू किया, फॉल्स स्टोरी, झूठी कहानी बतानी शुरू की लोमड़ी को। तो लोमड़ी काफी वो शॉक्ड में हो जाती है और सुन के काफी सरप्राइज होती है कि व्हाट, मैरिज सेरेमनी, व्हाट टाइप ऑफ मैरिज सेरेमनी, किस प्रकार की मैरिज सेरेमनी। तो वो फिर उसको एक्सप्लेन करता है कि एक्चुअली क्या तो फिर उसने लोमड़ी ने उससे पूछा कि क्या तुमको यहाँ का जो हेड फार्मर है, क्या तुमको यहाँ ड्रैग करके नहीं लाया, खींच के नहीं लाया, और इस लॉकअप में तुमको, इस वुडन केज में तुमको बंद नहीं किया। तो उसने बोला कि ऐसा तो हुआ, बट उसके बाद बहुत कुछ हुआ, ठीक है। अब सो मैनी थिंग्स हैपेंड, बहुत सारी चीजें उसके बाद हुई। तो उसने बोला जैसे क्या क्या हुआ, तो उसने बोला कि हमने बहुत देर तक लंबी बातें की हेड फार्मर के साथ, who owns this place, जो यहाँ का मालिक है, मैंने उससे बहुत देर तक बात करी। एंड ही आस्क्ड मी टू मैरी हिज ब्यूटीफुल डॉटर, और वो अपनी बेटी से मेरी शादी करना चाहता है। उसने मुझसे अपनी बेटी से शादी करने के लिए कहा। तो फॉक्स सुन के सरप्राइज जाती है, ओ रियली, बोले यस, एंड वी एट अ मील टू सेलिब्रेट, और हमने सेलिब्रेट करने के लिए बहुत अच्छा मील भी खाया। वैरायटी ऑफ फूड वाज देयर, तरह तरह के खाना वहां पे था। और आई लव्ड चिकन सैलेड, मैंने चिकन सैलेड भी खाया। तो फॉक्स सुन के काफी एक्साइटेड हो जाती है, उसके मुंह में पानी आ जाता है, एंड उसका जो स्टमक होता है वो रम्बलिंग ट्रम्बलिंग करने लगता है, काफी गुड़गुड़ाने लगता है उस खाने, चिकन सैलेड का नाम सुन के काफी एक्साइटेड हो जाता है वो। तो उसने बोला यस, वहां पे तरह तरह का खाना था, but I don't want to get married with a farmer's beautiful daughter. I don't want to eat rich food every night and get fat. मतलब मैं बहुत ज्यादा मैं उस लड़की से शादी नहीं करना चाहता, किसान की बेटी से, और मैं रोज बहुत ज्यादा रिच खाना, अच्छा खाना नहीं खा सकता हूँ, और मैं मोटा नहीं होना चाहता। तो फॉक्स, ये सब सारी चीजें क्या है, फॉल्स स्टोरी है जो वो मंकी उसको सुना रहा है। तो उसके बाद फॉक्स कहती है अच्छा अगर ऐसा है तो ठीक है, तुम शादी मत करो। तो बोला बट मैं यहाँ पे निकलूंगा कैसे, क्या कर सकता हूँ यहाँ पे। तो उसने बोला, तो फॉक्स ने फिर क्या किया, मंकी सेव्ड हिज लाइफ बाय ट्रैपिंग द फॉक्स। अब उसने फॉक्स को फंसा दिया, अपनी लाइफ को सेव उसने किया, और क्या करके, लोमड़ी को फंसा के। उसने कैसे फंसाया, उसने सारी स्टोरी बताई। तो लोमड़ी के दिमाग में आ गया कि अब वो उससे शादी करेगा, किसान की बेटी से, और फार्मर्स डॉटर से शादी करेगा, और उसके बाद वो रिच फूड एवरीडे खाएगा। तो उसके बाद वो काफी खुश हो गया, हैप्पी हो गया। उसके बाद उसने उससे कहा कि ठीक है ऐसा करते हैं, अगर तुम शादी नहीं करना चाहते हो तो मैं शादी कर लेता हूँ। तो मंकी ने बोला सच में तुम मेरे लिए ऐसा करोगे, यू आर अ वेरी फाइन फ्रेंड, तुम बहुत ही अच्छे दोस्त हो मेरे। तो बट हम ये ऐसा कैसे करेंगे। तो उसने बोला कि वी कैन स्विच ओवर प्लेसेस, है ना, हम अपनी जगहों को बदल लेते हैं, एंड नो वन नोटिस, और कोई भी इस डिफरेंस को नोटिस नहीं करेगा, है ना। बहुत उसको लगा कि मंकी और फॉक्स का जो डिफरेंस होता है कोई नोटिस नहीं करेगा, और हम अपनी जगह बदल लेंगे। देन I can marry the beautiful girl and you can have your freedom and never get fat. और मैं उस सुंदर लड़की से शादी कर लूंगा, तुमको तुम्हारी आजादी मिल जाएगी और तुम कभी भी मोटे नहीं होगे। तो मंकी ने बोला वाओ, यू आर ए गुड फ्रेंड, यू आर ए फाइन फ्रेंड। तो उन्होंने बिल्कुल वैसे ही किया, ठीक है। तो यस, उन्होंने बिल्कुल वैसे ही किया। उन्होंने एक दूसरे की जो जगह थी उसको स्विच कर लिया, उसको यानी कि बदल लिया। यानी कि क्या हुआ, जो मंकी था वो उसके केज के बाहर हो गया, और जो फॉक्स थी वो उस केज के अंदर चली गई, ठीक है। तो फिर अब क्या हुआ, उसके बाद मंकी वहां से चला गया। मंकी सेव्ड हिज लाइफ, है ना, बाय ट्रैपिंग द फॉक्स। नेक्स्ट डे क्या हुआ, नेक्स्ट डे उसको लगा कि अब तो शादी हो जाएगी मेरी हेड फार्मर की बेटी से। बट नेक्स्ट डे उसने क्या देखा कि जो कुक है, वो कुक है वो पानी गर्म कर रहा है, वाटर बॉईल कर रहा है फॉक्स सूप बनाने के लिए, ठीक है। फॉक्स का सूप बनाने के लिए पानी गर्म कर रहा है। देन फॉक्स रियलाइज्ड हाउ बैडली द मंकी हाउ बैडली हैड ट्रिक्ड, उसके साथ कितनी बुरी तरीके से चाल चली गई है। ये बात उसको बाद में रियलाइज हुई, उसको बाद में चीज पता चली। एनी हाउ किसी तरीके वो अपनी लाइफ को उसने बचाया। एनी हाउ एट लास्ट द फॉक्स मैनेज्ड टू एस्केप एंड डिसाइडेड टू ट्रिक द मंकी इन रिटर्न। उसने अपनी लाइफ को तो बाद में बचा लिया, फिर उसने वहां से वो भाग गया, और उसके बाद उसने डिसाइड किया कि अब वो फॉरेस्ट में जाके वहां पे मंकी को ढूंढेगा, अपने फ्रेंड को ढूंढेगा, और जाके वहां पे उससे ट्रिक को प्ले करेगा, फिर से उसके साथ चाल चलेगा बदले में, है ना, इन रिटर्न, बदले में उसके साथ वो फिर से चाल चलेगा।
तो उसी टाइम से यू नो दैट एवर सिंस दैट टाइम जो मंकी हैं और जो फॉक्स हैं वो हमेशा यू नो ऑलवेज प्ले ट्रिक्स ऑन वन अनदर, एक दूसरे को हमेशा चाल चलते आ रहे हैं. So this story of a monkey and the fox and the monkey is completed here. I hope आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी. In next video we will start a new fresh chapter. Okay? Thank you students.